अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कह रहे हैं। आज आपके लिए ड्रिफ्ट स्पोर्ट्स कार, जिसमें आप देख सकते हैं टू अमेजिंग कलर, इसमें रेड और येलो। इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे, चला के दिखाएंगे चलती कैसी, क्या इसकी होलसेल प्राइस है, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। चलते हैं जी, सबसे पहले स्टार्टिंग करते हैं ड्रिफ्ट स्पोर्ट्स कार से। तो आप देख सकते हैं कितने अमेजिंग कलर है इसमें, रेड और येलो कलर है, 3D लाइटिंग है ऊपर। आप देख सकते हैं बॉक्स के ऊपर भी बहुत प्यारी अमेजिंग कलर्स बने हुए हैं। जैसे स्पोर्ट्स कार है, बहुत ही अमेजिंग चीज़ है। ये आरसी लाइटिंग है, आरसी फॉरवर्ड बैक भी होता है। अब इसको अनबॉक्स करके दिखाते हैं। बॉक्स के ऊपर एक लगी होती है छोटी सी टेप, उसको हम बॉक्स को करते हैं हम ओपन करके दिखाते हैं आपको क्या इसके अंदर है। आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा रेड कलर है। इसको हम निकालते हैं बाहर। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी चीज़ है। ये देख सकते हैं बॉक्स से बाहर आ चुकी है, जिसमें बहुत ही प्यारा सा गोल हैंडल है जो लेफ्ट राइट करेगा। ये हमारी रेड कलर की कार है। इसको हम निकाल के दिखाते हैं। ये देख सकते हैं आप, एक लॉक लगा होता है, इसको हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं ये हैंडल बाहर आ चुका है। तो इसको गाड़ी को भी हम बाहर निकाल लेते हैं। इसके बॉक्स को हम कर देते हैं साइड पे। अब चला के दिखाते हैं आपको। ये गाड़ी देख सकते हैं, कैब लगा होता है। कैब को हम ओपन करेंगे तो इसके अंदर कोई भी बैटरी लें, ये देख सकते हैं ये 3 बैटरी इसके अंदर इंस्टॉल होगी। हमने ये 3 बैटरी रैपिड सेल है ये वाला, इसको हमने इंस्टॉल कर दिया। आप देख सकते हैं 3D लाइटिंग, कितनी प्यारी लाइटिंग इसकी ऑन हो चुकी है। अब इसके हम कैब को बंद कर देंगे। ये देखिए जी, कैब को हमने बंद कर दिया। अब देख सकते हैं आप कितनी अच्छी लाइटिंग चल रही है इसके अंदर। अब इसके रिमोट को भी हम रेडी करते हैं, इसको कर देते हैं साइड पे। इसके अंदर भी 2 बैटरी इंस्टॉल होगी। कोई भी अच्छी सी बैटरी लें, इंस्टॉल करेंगे। देखिए 2 बैटरी इसके अंदर भी इंस्टॉल हो चुकी है। अब हम इसको चला के दिखाएंगे चलती कैसे है। ये देखिए जी, इसके अंदर ये बटन ऑप्शन लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं। आप देख सकते हैं फ्रंट बैक हो रहा है, बहुत ही अच्छी चीज़ बनी हुई है। इसके अलावा हमारे पास येलो कलर भी मौजूद है। आप देख सकते हैं इसकी 3D लाइटिंग भी चल रही है। इसकी होलसेल प्राइस भी शेयर करेंगे। पहले हम सबसे पहले आपको ये भी ओपन करके दिखाएंगे और दोनों की प्राइस आपके साथ शेयर करेंगे। आप देख सकते हैं कितना इसका अच्छा रिमोट है, फ्रंट बैक चल रही है, 3D लाइटिंग भी है इसके अंदर। तो बच्चों के लिए ये बहुत ही प्यारा सा गिफ्ट होता है। आप देख सकते हैं रिमोट कार बच्चों की फेवरेट कार होती है। तो इसको हम कर देते हैं साइड पे। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉय की तरफ। अब आ जाता है हमारे पास ये येलो कलर, इसे कहते हैं ड्रिफ्ट रेसिंग स्पोर्ट्स कार, आरसी रिमोट कंट्रोल कार है। ये बहुत ही प्यारी चीज़ है। टॉयज़ की हमारी शॉप है, खिजर टॉयज़ बेबी स्पोर्ट, खिजर टॉयज़ के नाम से। तो आप देख सकते हैं आपके लिए नए नए टॉयज़ के अनबॉक्सिंग करते हैं, तो इसकी भी अनबॉक्सिंग करते हैं। जैसे कि आपको पता है मेरी हर आने वाली वीडियो होलसेल प्राइस के साथ होती है, तो इनकी भी प्राइस शेयर करेंगे। देख सकते हैं बॉक्स से हम इसको बाहर निकालेंगे तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा येलो कलर है, बहुत ही अच्छी चीज़ बनी हुई है। अब इसको हम ऑन करके दिखाएंगे, आपको चला के दिखाएंगे ये चलती कैसे है। तो इसको पहले हम कर लेते हैं इसके लॉक को ओपन। लॉक ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं हमारी प्यारी सी गाड़ी और इसका हैंडल बाहर आ चुका है। इसके अंदर हम करते हैं 3 बैटरी इंस्टॉल। आप देख सकते हैं 3 बैटरी इसके अंदर इंस्टॉल होगी। तो 3 बैटरी हम इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे। ये 3 बैटरी हमारी इंस्टॉल हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी 3D लाइटिंग इसकी चल चुकी है। तो इसके कैप को हम बंद कर देंगे। कैप बंद करने के बाद हम यहाँ रख देंगे। अब हमारे पास आ जाता है इसका रिमोट, जिससे ये गाड़ी चलने वाली है। ये इसके अंदर भी 2 बैटरी इंस्टॉल होगी। 2 बैटरी हम इंस्टॉल इसके अंदर कर चुके हैं। तो इसके कैप को बंद करके आपको ऑन करके चला के दिखाएंगे। आप देख सकते हैं एक ही मॉडल है, इसलिए ये दोनों कार एक ही रिमोट से चल सकती है। इनकी होलसेल प्राइस है जी 750। तो टॉयज़ पे ही आपको ऐसे टॉयज़ देखने को मिलेंगे जो बहुत ही नए नए टॉयज़ और अमेजिंग टॉयज़ लेके आते हैं आपके लिए। तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें, सब्सक्राइब भी करें। आप देख सकते हैं बच्चों के लिए बहुत ही प्यारा गिफ्ट है। कैसे इस टॉयज़ को आप बाय कर सकते हैं ये भी आपके साथ शेयर करते हैं जी। ये आप देख सकते हैं खिजर टॉयज़, खिलौनों की हर किस्म की वैरायटी होलसेल रेट पे दस्तयाब है जी। इस पर मुकम्मल एड्रेस भी लिखा हुआ है। खिजर टॉयज़ बेबी स्पोर्ट के नाम से हमारा यूट्यूब चैनल है। चैनल को बहुत ज़्यादा शेयर और सब्सक्राइब और लाइक कर दिया करें। मिर्चों वाली गली नंबर 4 अनारकली जंग बाज़ार। इसके अलावा हमारी और कोई ब्रांच नहीं है। फैसलाबाद में हमारी शॉप है जी खिजर टॉयज़ के नाम से। तो घर बैठे आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं। खुद शॉप पे आना चाहे तो मुकम्मल एड्रेस भी लिखा हुआ है। इसके अलावा बहुत सी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे, तो मेरे चैनल को विज़िट करें। आपको नए नए टॉयज़ देखने को मिलेंगे होलसेल प्राइस में।
तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलिएगा। बहुत सी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।